अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, होप यू ऑल आर फाइन, गुड, मज़े में। तो आज का व्लॉग स्टार्ट करती हैं। Once again in orange train, we are going in orange train to फैसल सिस्टर होम। बच्चों के फूफो के घर जा रहे हैं और यहाँ पर लाओ नहीं है, इस तरह से वीडियो रोज़ रोज़ बनाती हूँ मैं, तो अच्छा भी नहीं लगता। तो ट्रेन में बैठ के फिर मैं आपसे मिलती हूँ। फैसल, किड एंड अब्दुर्रहमान इज़ गोइंग। We are going inside. And Ryan was so happy and excited to see the orange train once again. Ryan actually बहुत खुश होता है orange train में, तो हमने सोचा कि इसको orange train की सैल करवाएं। The escalator is going up. Please hold the handrail and watch your step safety. Ryan is going in orange train. Wow, Ryan is happy. और मेरा कोई आज मूड ऐसा नहीं था कि मैं व्लॉग वगैरह बना सकूं, क्योंकि मेरी तबीयत जो थी वो ठीक नहीं थी। मुझे 2 दिन से जो है वो टेम्परेचर हुआ था, गला भी ख़राब था। लेकिन मैंने सोचा चलें जब जा ही रहे हैं तो क्यों ना मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो छोटा सा जो है वो बना लूँ। सो हमारी जो है वो ट्रेन आ रही है, मैं आपको दिखाती हूँ। एक जो है वो पीछे आ चुकी है और कुछ ट्रेन्स आ रही थी और कुछ ट्रेन जो है वो जा रही थी। इसी रायन इज़ हैप्पी। भाई को पकड़ के रखो अब्दुर्रहमान। Ryan is looking mashallah so handsome boy and Abdurrahman is also looking handsome. हमारी ट्रेन आ गई। आगे खड़ी हुई है कहीं पर, तो हम लोग अभी आगे जा रहे हैं। बहुत शोर है, आवाज़ नहीं आ रही होगी आपको ये, क्योंकि मेन रोड है। यहाँ पर सारे ट्रैफिक, बस, ट्रक, रिक्शे, चिंचियाँ, हर दुनिया की आज जहाँ की जो गाड़ियाँ होती हैं वो हमारी गाड़ी खड़ी हुई है।
देखिए कैसे आबशार गिर रही है, प्यारा बनाया हुआ है। यहाँ सेंटर हो रहा है, गाड़ी पहुंची कोई नहीं। मस्जिद आगे आएगी बड़ी प्यारी, दिखाती ये प्यारी है, वैसे प्यारी लग रही है। ये घर आ गया है और आप इस घर में जो है वो एंटर होंगे। घर अब्दुलरहमान इज हैप्पी। हमने ऊपर जाना है, बेल मारो। अस्सलाम वालेकुम।